इस सूखे जगह बंदर नारियल पेड़ लगाने की सोचता है। अब पानी ढूंढने निकलता है तो वहां उसे एक पुरानी किताब पड़ी मिलती है। बंदर किताब अपने साथ झोपड़ी ले जाता है। वह समझ नहीं पाता। अब बंदर किताब समझने की कोशिश करता है। जैसे ही बंदर ने नारियल किताब पे रखा तो किताब में जादू से छोटे बड़े नारियल निकलने लगे। बंदर सब समझ गया। अब तुरंत बंदर उस किताब पे नारियल का पानी डालता है। पानी डालते ही किताब से पानी निकलना शुरू हो गया। अब इस सूखे जगह पानी चारों तरफ फैलने लगा। देखते ही देखते जमीन से छोटे छोटे पौधे निकलने लगे। पानी देख अब कई प्यासे जानवर यहाँ पानी पीने आने लगे। कुछ समय में ये सूखी जगह जंगल में बदल गई। बंदर अब किताब को अपनी झोपड़ी में रख देता है। सारे जानवर अब खुशी से यहाँ रहने लगे। अब आपकी बारी